गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। आपका होस्ट, आपका दोस्त मुदस्सिर शफीक। मौसम बदल रहा है, मौसम ठंडा हो रहा है। हर साल सर्दियां आती हैं। जैसे अभी इस वक्त मेरी आवाज़ थोड़ी भारी हुई है, आवाज़ भारी होना शुरू हो जाती है और हम सबका रुख डॉक यानी कि डाकूटरों की तरफ हो जाता है। हमारे पाकिस्तानी, अजीब अफसोस की बात है कि वो बनने तो डॉक्टर गए थे मगर बन बेचारे डाकूटर गए हैं। खैर, वो एक अलग चैप्टर है। आपको अब मैं सस्ता, आसान, टिकाऊ इलाज बताता हूँ। इसको कहते हैं कीनू। ये 4 कीनू आपके नज़ला, जुकाम, बुखार, बदन में दर्द, गला अगर पकड़ गया है, गर्दन अगर पकड़ गई है, आप तकिए पर सर नहीं रख पा रहे हैं, आपके सर में बेइंतहा दर्द है, गर्दन का ये हिस्सा पूरा सख्त हो गया है, गला बिल्कुल यहाँ से टॉन्सिल्स की तरह से निकल आए, आप डॉक्टर के पास जाएंगे तो आपको एक जवाब मिलेगा, ये वायरल है। आजकल बहुत इन्फेक्शन हुआ है। झूठ, ऐसा कुछ भी नहीं है। मैंने इसका तजुर्बा कल फिर से किया। हम तो अल्हम्दुलिल्लाह अब डॉक्टर के पास नहीं जाते। कीनू, मौसमी, अनार, माल्टा, हर वो मौसम का फल जिसमें सिट्रस है, जो खट्टा है, जो मीठा है, जिसमें पानी है, आसान अल्फाजों में, वो इस्तेमाल करते हैं। कल मुझे बेइंतहा दर्दें थी, ये गर्दन का हिस्सा पूरा पकड़ गया था, सर तकिए पे नहीं रखा जा रहा था, सर फट रहा था, टॉन्सिल सूजे हुए थे, बदन दर्द कर रही थी। मेरे रब ने एकदम से मेरे दिल में डाला कि मुदस्सिर, इस सीजन में अभी तक तूने क्यों नहीं खाए? तो मैं कल गुजर रहा था पुरानी सब्जी मंडी के पास से, तो एक ठेले पे रुककर मैंने 1 दर्जन कीनू ले लिए और कमोबेश जब मैंने 1 कीनू खा लिया, मेरा 50% उसी वक्त तबीयत ठीक हो गई। तो मैं कंटिन्यू खाता गया, जैसे जैसे मुझे बेहतरी महसूस हुई तो ये मैं कंटिन्यू खाता गया। कमोबेश मैंने 4 कीनू खाए और मैं आपके सामने फिट हूँ। इल्म बांटने से बढ़ता है। जो इल्म आपके पास आए उसे दूसरों तक पहुंचाएं ताकि सदका जारिया हो जाए। आपको यकीन नहीं आएगा, कोई मसला नहीं है। फ्रूट चस्के के लिए तो लेके ही आते हैं। आपके घर में, दोस्तों में, रिश्तेदारों में, अरीब करीब, दफ्तर में, मुलाजिम, मालिक, कोई भी इस कंडीशन में कि उसका बदन टूट रहा है, उसके बदन में दर्द हैं, बुखार हो रहा है, गला, टॉन्सिल्स पक रहे हैं, गर्दन बिल्कुल कड़क हो रही है, तकिए पे नहीं रखी जा रही, सर फट रहा है, 1 कीनू मेरे रब ने मुफ्त इलाज बनाया। चस्का भी लें और इसको एंजॉय भी करें और इसी 1 कीनू में अपना इलाज भी करें। खुश रहें। हैव अ नाइस डे। हाँ, याद आया, 2 पेनाडोल। बुखार अगर नहीं उतर रहा, 2 पेनाडोल, ठीक 3 घंटे 59 मिनट पे 2 पेनाडोल आप ले ले, फिर अगले 3 घंटे 59 मिनट पे 2 पेनाडोल आप ले ले। अगर आपका बुखार नहीं उतर रहा तो दूसरा सस्ता, सुंदर, टिकाऊ इलाज 2 पेनाडोल हर 3 घंटे 59 मिनट के बाद ले लें। आपका बुखार उतर जाएगा, दर्दें ख़त्म हो जाएंगी। डॉक्टर के पास जाके 500-1000 रुपये फीस नहीं देनी पड़ेगी और 500-1000 रुपये की दवाइयों से बच जाएंगे और 1 घंटा इंतज़ार करने से बच जाएंगे और डॉक्टर के पास जाना, दर्दों में जाके वहाँ हाय हाय करके बैठना और वापस आने का 1 घंटा सफ़र का भी बच जाएगा। खुश रहें, तजुर्बा करें, बिस्मिल्लाह पढ़ के खा लें, बग़ैर बिस्मिल्लाह पढ़े हुए भी खा लें तो कोई हरज नहीं है, खा ज़रूर लें। हैव अ नाइस डे।